क्या आपने कभी ये एहसास किया है कि कुछ सीढ़ियां चलने के बाद हम कितनी बार सांस छोड़ते हैं? हमें न जाने कितनी बार सांस की तकलीफों का सामना करना पड़ता है और हम सिर्फ इस शक में रह जाते हैं कि कहीं हमें अस्थमा की समस्या तो नहीं। सांस लेने में कठिनाई के साथ साथ हमें कितनी बार खांसी और सर्दी हुई? क्या कभी कभी हम अपने बच्चों को भारी कामकाज के बाद सांस लेने में समस्या में पाते हैं? यदि आपने इनमें से किसी भी स्थिति का अनुभव किया है तो आपको अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देने की जरूरत है। आपकी सांस लेने की प्रक्रिया में सुधार बहुत जरूरी है, क्योंकि कहा गया है कि सांस ही जीवन है और जीवन ही सांस है। हमें सांस लेने में कठिनाई कई कारणों से हो सकती है, जैसे कि हमारे फेफड़ों का सही ढंग से काम न करने के कारण, एलर्जिक ब्रोंकाइटिस या एलर्जिक खांसी के कारण भी। सांस से संबंधित समस्याओं का उपाय करने और आपके फेफड़ों के कार्य को मजबूत करने के लिए एलिमेंट्स वेलनेस आपके लिए एक नया प्रोडक्ट लेकर आए हैं, जिसका नाम है एलिमेंट्स वेलनेस आयुश्वास। एलिमेंट्स वेलनेस आयुश्वास विशेष जड़ी बूटियों का अद्भुत संगम है। आइए जानते हैं इस औषधि से हमें क्या क्या लाभ मिलता है। मार्केट में पहली बार मुनक्का और सिरसा जैसी जानी मानी जड़ी बूटियों का मिश्रण हमारी सांस की समस्या को सुधारता है और हमारे फेफड़ों के कार्यों को बढ़ाने में मदद करता है। जड़ी बूटियों का यह संगम हमारे शरीर को अमीनो एसिड्स और खनिज पदार्थ प्रदान करते हैं, जिससे एंटी एलर्जी गतिविधि को बढ़ावा और हमारे लंग टिश्यूज को मजबूती मिलती है। इसमें शामिल वासा और कांटाकारी हमारी सांस नली को पतला करने और कफ को बाहर निकालने में मदद करता है। मुलेठी और दारू हरिद्रा आगे के इन्फेक्शन से हमें बचाते हैं और जटामांसी एलर्जी के कारण खांसी की मात्रा को कम करती है। जड़ी बूटियों का ये त्रिकटु परिवार जड़ी बूटियों की गतिविधि को और ज्यादा शक्ति प्रदान करता है, ताकि ऐसी समस्याओं में सुधार आ सके। एलिमेंट्स वेलनेस आयुश्वास के नियमित सेवन से आपके फेफड़ों के फंक्शन में सुधार होगा। ब्रोंकाइटिस से पीड़ित लोगों के लिए ये एक बेहतरीन प्रोडक्ट है। साथ ही साथ घरघराहट कम करने, शरीर को आराम और ऊर्जा देकर नींद को बढ़ावा देने के लिए बहुत उपयोगी है। ये प्रोडक्ट गंभीर अस्थमा वाले लोगों के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। हालांकि उपचार में अधिक समय लग सकता है और पूरी तरह से ठीक होने के लिए आपको अतिरिक्त आयुर्वेदिक खान पान की आवश्यकता भी हो सकती है। आपको ये जानकर खुशी होगी कि इससे पहले भी कई अस्थमा के रोगियों के साथ इस सूत्र का सफल टेस्ट किया जा चुका है। इस मिश्रण को भोजन से पहले 2 बार पानी या दूध के साथ बराबर मात्रा 10 से 20 ग्राम लें। जी हाँ, मुनक्का और सिरसा बनाए इसे खास। ये है एलिमेंट्स वेलनेस आयुश्वास।